पूरा विश्व, पूरा देश इस समय कोरोना वायरस जैसी महामारी के संकट से गुजर रहा है। तो हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम घर पर रहें, स्वस्थ रहें, सेफ रहें और विदाउट एनी इमरजेंसी घर से बाहर ना निकलें। तभी ही हम अपने बच्चों को, अपने परिवार को, अपने समाज को, अपने देश को इस कोरोना वायरस के संकट से बचा सकते हैं। आपको नवरात्रों की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आजकल जैसे कि नवरात्र चल रहे हैं, तो मेरी दुर्गा माता से यही कामना है, दुर्गा माता अपनी शक्ति रूप से बहुत जल्द कोरोना वायरस के संकट से पूरे विश्व को, पूरे देश को जल्दी से जल्दी उबारे। हमारे माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी ने जो 24 मार्च को रात के 12 बजे पूरा जो देश को 21 डेज़ की लॉकडाउन की जो घोषणा करी है, हमारा फ़र्ज़ बनता है, हमारे हर देशवासी की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि हम उन निर्देशों का पालन करें और बहुत ही ईमानदारी से 21 डेज़ का जो लॉकडाउन है उसका पालन करें। नमस्कार, मेरा नाम है मोनिका। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल बेटर लाइफ विद मोनिका। सो आज जो मैं आपके साथ अपनी वीडियो में शेयर करूँगी वो कुछ ऐसे टिप्स हैं जिनको आप इन 21 डेज़ का जो लॉकडाउन है, जैसे कि आज लॉकडाउन का सेकेंड डे है, तो आप उनको अगर रेगुलरली 21 डेज़ तक उनको फॉलो करते हो तो आप उनको खुद को हेल्दी रख सकते हो। हमारा ये फ़र्ज़ बनता है कि हम खुद को सेफ़ रखें, हेल्दी रखें, अपने इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग रखें। आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कुछ ऐसे टिप्स जो लोग जो बिल्कुल हेल्दी भी हैं, अगर वो भी इसको 21 डेज़ जो लॉकडाउन है उसको मॉर्निंग इवनिंग में रूटीन में फॉलो करते हैं, तो उनका एक तो इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग होगा और एक उनमें कॉफ, कोल्ड वगैरह की कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। सो गाइस, लेट्स गेट स्टार्ट द वीडियो। In this step, we'll take milk and turmeric. अगर आपके पास कच्ची हल्दी है तो ये बहुत ही अच्छी बात है, अदरवाइज़ आप हल्दी पाउडर भी यूज़ कर सकते हो। आप 1 कप दूध लीजिए। ये जो हमारे पास कच्ची हल्दी है इसको हम पील ऑफ कर लेंगे बहुत अच्छे से, और पील ऑफ करने के बाद इसको कट कर लेंगे। और ये जो हमने पील ऑफ करा है एक पीस, इसको हम फिर ग्रेट कर देंगे मिल्क के अंदर। टेस्ट के अकॉर्डिंग हमने इसमें 1/2 टेबल स्पून शुगर डाल दिया है। उसके बाद इसको 3 to 5 मिनट्स बॉईल कीजिए। टर्मरिक मिल्क इज़ बेनिफिशियल इन कॉफ, कोल्ड, फ्लू एंड टॉन्सिल्स। आप ये हल्दी वाला दूध बच्चों को भी दे सकते हो हाफ क्वांटिटी में। सो ड्रिंक दिस मिल्क बिफोर गोइंग टू बेड एट नाइट। और आप इन टिप्स को फॉलो करके अपनी हेल्दी रूटीन बनाइए। आप अपना इम्यूनिटी सिस्टम स्ट्रॉन्ग कर सकते हो। अगर आपका इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग होगा तो जल्दी से आपको कोई भी कॉफ, कोल्ड, फीवर कुछ भी नहीं होगा।
सो बी सेफ, स्टे हेल्दी। नवरात्रों की आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत।